दोस्तों नमस्कार। आज मैं एक ऐसे गीत कविता के साथ आपसे मुखातिब हूँ जो मैंने बहुत कम लिखी है। प्यार, मोहब्बत, इश्क ये कभी मेरी कविता का सब्जेक्ट विषय रहा ही नहीं, लेकिन जो लिखी है वो बहुत पाक है, बहुत पवित्र है। तो आइए शुरू करते हैं। यादों के कंकड़ पत्थर। कि कैसे अकेले संभालती तुम अपनी जुल्फों की बेपरवाही, अपने आंचल का मनचलापन और बहकते कदमों को। कैसे कैसे अकेले संभालती तुम अपनी जुल्फों की बेपरवाही, अपने आंचल का मनचलापन और बहकते कदमों को। हाथ तो बढ़े थे बहुत सारे इन्हें संभालने को, लेकिन तुमने मेरा हाथ छूकर सिर्फ इतना कहा था, बहुत सीधे हो तुम। देखिए, इस कविता में मैंने जो कुछ प्रयोग किए हैं, कुछ जो प्रतीक इस्तेमाल किए हैं, लोगों का ऐसा कहा है जिन्होंने सुना है कि ये प्रतीक शायद हिंदी साहित्य में पहली बार प्रयोग किए गए। आप सुने और मुझे जरूर बताइएगा कि कैसे अकेले संभालती तुम अपने जुल्फों की बेपरवाही, अपने आंचल का मनचलापन और बहकते कदमों को। हाथ तो बढ़े थे बहुत सारे इन्हें संभालने को, लेकिन तुमने सिर्फ मेरा हाथ छूकर कहा था, बहुत सीधे हो तुम। और मैं संभालता रहा अपना सीधापन ताउम्र, कापी में बने हाशिए की तरह सिकुड़कर, ताकि तुम्हें विस्तार मिल सके। ये प्रयोग देखें आप। और मैं संभालता रहा अपना सीधापन ताउम्र, कापी में बने हाशिए की तरह सिकुड़कर, ताकि तुम्हें विस्तार मिल सके। और संभाला अपना सीधापन खुद को मंद बुद्धि बनाकर, और संभाला अपना सीधापन खुद को मंद बुद्धि बनाकर। डर था सीधापन कहीं सयाना ना हो जाए, शायद वादा खिलाफी होगी। डर था कि ये सीधापन कहीं सयाना ना हो जाए, शायद वादा खिलाफी होगी। और देखिए, एक नया प्रयोग कर रहा हूं कि तुम्हें तो पता भी नहीं होगा कि मेरे ख्वाबों में तुम्हारे न आने पर सुबक सुबक कर खूब रोया था मैं, ठीक उस बच्चे की तरह जिसने पहले दिन ही इंतजार किया हो माँ का देर तक स्कूल में। आप कल्पना कीजिए उस बच्चे का जो पहले दिन स्कूल गया हो और जिसकी माँ स्कूल में लेट आई हो, वो कितना रोता होगा। तो मैंने लिखा कि तुम्हें तो पता भी नहीं होगा कि मेरे ख्वाब, और यहाँ में देखें कि मैं प्रत्यक्ष मिलने की बात नहीं कर रहा हूँ, कि तुम्हें तो पता भी नहीं होगा कि मेरे ख्वाबों में तुम्हारे न आने पर सुबक सुबक कर खूब रोया था मैं भीतर तक, ठीक उस बच्चे की तरह जिसने पहले दिन ही इंतजार किया हो माँ का देर तक स्कूल में। और फिर कुछ प्रयोग देखें। और तुम्हें तो याद भी नहीं होगा कि तुम्हारे गालों में पड़ने वाले गड्ढे में फंसकर सालों साल घिसटता रहा हूं मैं। तुम्हें तो याद भी नहीं होगा कि तुम्हारे गालों में पड़ने वाले गड्ढे में फंसकर सालों साल घिसटता रहा हूं मैं। और फिर एक प्रयोग देखें। और तुम्हारी हंसी की बिजली को हर बार सहा है मैंने, ऊंची इमारत पर लगे तड़ित चालिक की तरह। और तुम्हारी हंसी की बिजली को हर बार सहा है मैंने, ऊंची इमारत पर लगे तड़ित चालिक की तरह। और तुम्हारी जुल्फों के घने अंधेरे में कई बार भटका हूं मैं रास्ते की तलाश में। और तुम्हारी जुल्फों के घने अंधेरे में कई बार भटका हूं मैं रास्ते की तलाश में। और जानती हो तुम कारण तुम्हें जी भर के न देखने का, न छूने का। और जानती हो तुम कारण तुम्हें जी भर के न देखने का, न छूने का। डर था कहीं तुम्हें नजर न लग जाए, दाग न लग जाए। डर था कि कहीं तुम्हें नजर न लग जाए, दाग न लग जाए। और अब मैं बात फिर प्रतीकों के माध्यम से कह रहा हूँ, आपको बचपन में लिए जाता हूँ कि मुझे डर था कि कहीं में तुम्हें दाग न लग जाए, नजर न लग जाए। और तुम्हारी इन्हीं यादों के टूटे कंकड़ पत्थर, कौड़ियाँ, खाली शीशी, ताश के कुछ पत्ते, गुड्डे गुड़ियाँ, खट्टे मीठे कच्चे आम के टुकड़े आज भी मौजूद हैं पुरानी पोटली में कसकर बंधे हुए। तुम्हारी इन्हीं यादों के टूटे कंकड़ पत्थर, कौड़ियाँ, खाली शीशी, ताश के कुछ पत्ते आज भी मौजूद हैं पुरानी पोटली में कसकर बंधे हुए। और मैं एक जिद्दी कबूतर की तरह हर रोज बैठ जाता हूँ यादों के खंडहर पर। ये एक फिर नया प्रयोग है।
और देखें, और मैं एक जिद्दी कबूतर की तरह हर रोज बैठ जाता हूँ यादों के खंडहर पर और यादों की पोटली से बने कंधे के घाव को छुपा लेता हूँ रंगीन कपड़ों के बीच। और मैं एक जिद्दी कबूतर की तरह हर रोज बैठ जाता हूँ यादों के खंडहर पर और यादों की पोटली से बने कंधे के घाव को छुपा लेता हूँ रंगीन कपड़ों के बीच, दिखाऊं किसको। और मैं एक जिद्दी कबूतर की तरह हर रोज बैठ जाता हूँ यादों के खंडहर पर और यादों की पोटली से बने कंधे के घाव को छुपा लेता हूँ रंगीन कपड़ों के बीच, दिखाऊं किसको, हम सफर तो तुम थे ही नहीं। दिखाऊं किसको, हम सफर तो तुम थे ही नहीं और अब तो राजदार भी नहीं रहे, और अब तो राजदार